अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट। अस्सलामुअलैकुम। पाक डिफेंस न्यूज़ चैनल की तरफ से मैं आप सबको दोबारा खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों 21 अक्टूबर को पाकिस्तान ऑर्डिनेंस फैक्ट्री की तरफ से 3 न्यू गन्स को रिवील किया गया था। ये गन कौन सी हैं जानते हैं आज के इस वीडियो में। तो दोस्तों सबसे पहले जो गन रिवील की गई थी वो PK-18 जो एक असॉल्ट राइफल है। इसके साथ PK-21 जो सब मशीन गन है SMG और साथ POF-10 पिस्टल है। जो PK-18 है ये 7.62 इंटू 51 मिलीमीटर गैस ऑपरेटेड असॉल्ट राइफल है। जो PK-18 है इसको G3 की तर्ज पे ही बनाया गया, मगर ये उसकी निस्बत काफ़ी मॉडिफाइड गन है। जो PK-18 है इसका वजन 3.8 kg और इसकी इफेक्टिव रेंज तकरीबन तक 400 से 600 मीटर की है और इसकी जो मुज़ल वेलोसिटी है वो 780 से 820 मीटर पर सेकंड की है। साथ साथ जो PK-18 है ये अपने साथ 20 राउंड की मैगज़ीन को भी कैरी कर सकती है। जो PK-18 है ये बहुत हाईली रिलायबल है और इसको डिफ़िकल्ट ऑपरेशन में इस्तेमाल करने के लिए भी बनाया गया है और इसके साथ साथ ये अपने ऊपर ऑप्टिकल साइड और वर्टिकल जो ग्रिप्स हैं उनको भी साथ लेकर जा सकती है, जो इसको बहुत एडजस्टेबल बनाते हैं। जो PK-18 है इसको पाकिस्तान आर्मी की जो असॉल्ट राइफल्स हैं उनको रिप्लेस करने के लिए बनाए गए, यानी कि अगर पाकिस्तान आर्मी फ्यूचर में इन गन्स को हासिल करती है तो बाद में इन गन्स की एक्सपोर्ट करने में भी बहुत आसानी होगी। अब हम बात करते हैं PK-21 की। जो PK-21 है इसमें 7.62 इंटू 39 मिलीमीटर कि ये भी गन है। साथ साथ जो PK-21 है ये एक क्लैशनकोफ वेरिएंट है जिसको AK-103 की तर्ज पे बनाया गया है। ये नॉन लाइसेंस प्रोडक्शन एग्रीमेंट था पाकिस्तान की POF और रशिया के क्लैशनकोफ के दरमियान, मगर अभी इसको लाइसेंस प्रोडक्शन के तौर पे नहीं बनाया गया। इसका सिर्फ एक वेरिएंट रखा गया ताकि पाकिस्तान अपनी जो टाइप 56 जो गन्स है उनको रिप्लेस करने के लिए इन गन्स को हासिल करे। जो PK-18 और PK-21 है ये पाकिस्तान की जो लोकल डिफेंस इंडस्ट्री है इसको भरपूर तरीके से बढ़ा रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान की जो लोकल डिफेंस इंडस्ट्री वो पहले ही पाकिस्तान आर्मी के लिए G3 राइफल्स को बनाते थे जो पाकिस्तान आर्मी की इस वक्त सर्विस राइफल हैं। और पाकिस्तान आर्मी जो है इन गन्स को काफ़ी अरसे से ऑपरेट भी कर रही थी और इनकी रिप्लेसमेंट भी चाहती थी। इसके लिए पाकिस्तान ने तुर्की से भी रब्ता किया और पाकिस्तान का एक डेलीगेशन पोलैंड भी गया ताकि वहाँ से उनकी नई गन्स को चेक करें, उनको टेस्ट भी किया जाए, मगर पाकिस्तान ने बाद में इन डील्स को कैंसिल कर दिया था। POF जो है वो अपनी जितनी भी मशीनरी है उसको अपडेट करना चाहता है। इसी तरह 2017 में जो POF है उन्होंने रिक्वेस्ट किया था गवर्नमेंट से कि वो उनको $250 मिलियन दे ताकि वो अपनी जितनी भी मशीनरी है उसको अपग्रेड करें, क्योंकि POF के पास इस वक्त जो मशीनरी है वो 30 साल पुरानी है, ताकि वो पाकिस्तान आर्मी नेवी एयरफोर्स के लिए रिलायबल गन्स को बना सके, ताकि पाकिस्तान की जो फ्यूचर आर्म्स इंपोर्ट है उसको कम से कम किया जाए और पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट है उनको बढ़ाया जा सके। मगर इसी साल हमें देखने को मिलता है कि जो POF है उसकी आर्म्स एक्सपोर्ट काफ़ी गिरी हैं। जिस तरह 2016-17 में जो पाकिस्तान की डिफेंस एक्सपोर्ट थी POF की वो $67.80 मिलियन की थी। 2017 और 18 में 58.15 और 2018 से 19 में 7.13 मिलियन डॉलर्स की रह गई है, यानी कि पाकिस्तान की जो आर्म्स एक्सपोर्ट है वो काफ़ी कम होती जा रही है। इसलिए पाकिस्तान को चाहिए ताकि वो अपनी जितनी भी मशीनरी है उनको अपग्रेड करे ताकि नए से नए वेपन्स को अपनी इंडिजिनियस तरीके से बनाया जाए, उनको अपनी फ्लीट में शामिल किया जाए और उनको फ्यूचर में एक्सपोर्ट भी किया जाए। जो PK-10 है इसके बारे में अभी तक नहीं बताया गया और इसके बारे में अभी तक कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दी गई कि ये कितने कैलिबर की है और इसकी इफेक्टिव रेंज कितनी है। तो दोस्तों अब तक लेते हैं कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, अब तक के लिए इतना ही। खुदा हाफिज़।